अच्छा यार हुनर चेक करना है ना तो हार्वेस्टर के ऑपरेटर का हुनर चेक किया करो। अगर टैलेंट चेक करना है तो हार्वेस्टर के ऑपरेटर का टैलेंट चेक किया करो। खुदा की कसम ये वैध ऑपरेटर होंगे ने, इन्हां दी मशीन दे हज़ारां फंक्शन होंगे ने, हज़ारां बेल्ट होंगे ने, और सीट दे उत्ते बैठ के ये जजमेंट कर लेंदे ने कि मेरी मशीन च फॉल्ट किहड़ा है और मसला किहड़ा आ रहा है। और अल्लाह दी मेहरबानी नाल ये इतने अच्छे ऑपरेटर होंगे ना कि लोगों की रिज़क नूं, लोगों की गंदम नूं महफूज तरीके नाल, अच्छे तरीके नाल उन्हां दे घर पहुंचाउंदे ने। टैलेंट इहनूं कहंदे, कारागरी इहनूं कहंदे। ये कोई आम हार्वेस्टर दा ऑपरेटर नहीं हुंदा, ये ओ ऑपरेटर हुंदा है कि जिन्हें दिन रात मेहनत कीती हुंदी है और उस्तादां दी मारां खाधी हुंदियां ने। और अल्लाह दे मंदिआओ इन्ने औखे रस्ते तू खालियां बन्नियां दे विचों हार्वेस्टर नूं उतार के ते प्रॉपर तरीके नाल कणक दी कटाई करदे ने। सलूट है ना हार्वेस्टर दे ऑपरेटर नूं। और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक ने हार्वेस्टर दे ऑपरेटर नूं इस तरह इज्जत देंदा रहे। दुआवां ही याद करना है। अल्लाह